Good morning. We are learning about banking and financial market, if you remember, and throughout how the banking and financial market works in our economy. If you remember, during the last year, third semester, you had learned about commodity market and money market and its equilibrium. That's the ISLM model, if you remember that. So now what that was theoretical aspect, right? Now we are thinking about money market or a financial market, banking sector, insurance sector as a broad practical aspect, okay? And very much important for, MCQs, objective types question, and other types of questions too. Okay, so let's get going. We are seeing the latest trends of banking sector. Let's see, it's directly from your book. So if you want to try for MCQs or if you want to try for other types of question, you can directly refer these notes if you want to go by book. Okay, that's why I'm just pasting it as far as I can do. Okay, let's start. As per the Reserve Bank of India, RBI, India's banking sector is sufficiently capitalized and well regulated. The financial मतलब उसमें बहुत अच्छे से कैपिटल है, कैपिटल रेवेन्यू अच्छे से हो रहा है, और उसके साथ साथ इट इज़ वेल रेगुलेटेड टू, अथॉरिटीज आर देयर फॉर दैट. द फाइनेंशियल एंड इकोनॉमिक कंडीशंस इन कंट्री एज आर फार सुपीरियर टू एनी अदर कंट्री इन द वर्ल्ड. इफ़ यू से हमारे फाइनेंशियल और इकोनॉमिक कंडीशन अच्छे है बहुत ही रेगुलेशन के हिसाब से. ओके, credit market and liquidity risk studies suggest that Indian banks are generally resilient and have withstood the global downturn well. हमने ये already देखा था. Indian banking industry has recently witnessed the roll out of innovative banking models like payments, small finance banks. RBI's new measures may go a long way in helping the restructuring of the domestic banking industry. So जो भी नए measures RBI ने लिए हैं, लेते जाते हैं वो, तो वो domestic banking industry को grow करने में बहुत ही help हो जाएगा, restructure हो जाएगी क्योंकि industry. The digital payment, ये हमने actually देखा है अगर आपको याद है. The digital payment system in India has evolved to the most among 25 countries with IMPS, India's immediate payment services, being the only system at level 5 in the fastest payment innovation index, FPII. In August 2017, global rating agency Moody's announced that its outlook for the Indian banking system was very stable. Okay, and we have also seen, I guess, these recent trends already. Okay, so let me go just further. हमने ये भी देखा था अगर आपको पता है that breakup of banks in India. So there are 38.13% private banks, not regional rural banks, then 12.95% public sector banks, 15.83% private sector banks, and 33.09% foreign banks. If you see, foreign banks are really toughening up. Okay, हमने गवर्नमेंट इनिशिएटिव जब तक है वहाँ तक हम पहुँच गए थे. आई वांटेड जस्ट टू रिवाइज ऑल दीज थिंग्स. सो वी वेर हियर कि गवर्नमेंट ने भी ऐसे बहुत सारी स्कीम्स बनाई है, जैसे प्रधानमंत्री जनधन योजना, अटल पेंशन प्लान, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, की जो हमारे बैंकिंग सेक्टर को रीस्ट्रक्चर करने के लिए, फाइनेंशियल मार्केट्स को, फाइनेंशियल कंडीशन को अच्छा बनाने के लिए बहुत ही उम्दा है, बहुत ही अच्छे है, खूब चांगल्या प्रकारे काम केले जातो. ओके, सो दीज वर गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स. लेट्स सी, द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज प्लानिंग टू इंट्रोड्यूस 2 percentage point डिस्काउंट इन गुड्स एंड सर्विसेस टैक्स जीएसटी ऑन द बिजनेस टू कंज्यूमर B2C ट्रांजेक्शंस मेड वाया डिजिटल पेमेंट्स. सो वॉट एवर ट्रांजेक्शन मेड बाय डिजिटल पेमेंट्स यू विल गेट 2 percentage point का डिस्काउंट. Whatever the original rate. तो original अगर 18% है और आप digitally pay करते हो तो it will take like 16%. So ये type का government plan करिए. A new portal named Udyami Mitra. Okay, the name is Udyami Mitra has been launched by the Small Industries Development Bank in India, SIDBI. Okay, Small Industries Development Bank in India.
with the aim of improving credit availability to micro, small and medium enterprises, MSMEs in the country. So MSME, jo micro, small and medium enterprises hote hain, jaise gruhadyog, kutir udyog aur chote chote bahut sare businesses. तो ये बिजनेस को अगर आप बढ़ावा देते हो तो आप एक्चुअली सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन को बढ़ावा देते हो. एक जो सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन है उसको पुश करते हो इम्प्रूवमेंट के लिए. वो किसी और को डेफिनेटली अपने साथ साथ इम्प्रूव करने वाला है क्योंकि ही इज अ सेल्फ एम्प्लॉयड. सो वो किसी को जॉब देगा क्योंकि इसका बिजनेस अभी छोटा है. अगर वो इम्प्रूव हुआ तो वो बड़ा हो जाएगा बिजनेस. सो माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस जो होते हैं MSMEs, दे आर लाइक अ वेरी good base for a better industry or better business construct. Okay, Mr. Arun Jaitley, Minister of Finance, Government of India back then. Now it is Nirmala Sitharaman. At that time, Mr. Arun Jaitley was Minister of Finance. Government of India introduced the Banking Regulation Amendment Bill 2017, which will replace the Banking Regulation Amendment Ordinance 2017 to allow the Reserve Bank of India to guide banks for resolving problems of stressed asset. So, stressed assets are problem solve karnyasathi manun RBI ला इतर बँकना मदत करता यावी म्हणून हे बिल पास करण्यात आलं. दॅट इज द बँकिंग रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2017. इट विल रिप्लेस बँकिंग रेग्युलेशन अमेंडमेंट ऑर्डिनन्स 2017. ओके, अंडर द युनियन बजेट 2018-19 द गव्हर्नमेंट हॅज अलोकेटेड ₹3 trillion, दॅट इज 46.34 billion US dollars, towards the Mudra scheme and ₹3,794 crores, that is 586.04 US million dollars, towards credit support, capital and interest subsidy to MSMEs. So मुद्रा स्कीम आणि MSME को अच्छे से बढ़ावा देने के लिए इतना सारा बड़ा इन्वेस्टमेंट भी हो रहा है और हमारे यूनियन बजट 2018-19 में इसका बड़ा वाला हिस्सा टूवर्ड्स द सेक्टर और मुद्रा स्कीम जाता है. द गवर्नमेंट एंड द रेगुलेटर हैव अंडरटेकन सेवरल मेजर्स टू स्ट्रेंथन द इंडियन बैंकिंग सेक्टर. A two-year plan to strengthen the public sector banks through reforms and capital infusion. Capital infusion मतलब एक्सटर्नल सोर्सेस से अंदर कैपिटल डालना, एक बिजनेस में, एक सिस्टम में कैपिटल डालना. कैपिटल इन्फ्यूजन ऑफ ₹2.11 lakh crores, दैट इज ₹32.5 billion US dollars, हैज बीन अनवेल्ड बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. तो ये प्लान को सेक्टर करने के लिए, पब्लिक सेक्टर बैंक्स को स्ट्रेंथन करने के लिए, उनको ज़्यादा कैपिटल प्रोवाइड करने के लिए 2.11 lakh crore का इन्वेस्टमेंट किया गया है गवर्नमेंट की ओर से. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दैट विल एनेबल दीज बैंक्स टू प्ले जस्ट अ मिनट ओके टू प्ले अ मच लार्जर रोल इन द फाइनेंशियल सिस्टम एंड गिव द बूस्ट टू MSMEs ऑल्सो. सो MSME को भी बूस्ट मिल जाएगा और बैंकिंग को भी उनका जो पार्टिसिपेशन है इन अ फाइनेंशियल मार्केट वो बढ़ाने की एक अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी. दैट्स वाई 2.11 lakh crores, दैट्स अ ह्यूज अमाउंट. इन दिस रिगार्ड द लोकसभा हैज अप्रूव्ड रिकैपिटलाइजेशन बॉन्ड्स वर्थ ₹80,000 crores, दैट इज 12.62 billions फॉर बिलियन US dollars for public sector banks, which will accompanied by the series of reforms according to Mr. Arun Jaitley, Minister of Finance, Government of India. तो ये जो 12.62 billion US dollars है ये recapitalization करने के लिए banks, public banks को दिए गए हैं. so that public banks जो समाज के लिए कुछ अच्छा करने की सोच से बनाई गई होती है अपार्ट फ्रॉम द एम ऑफ प्रॉफिट, तो इनको सीरीज ऑफ रिफॉर्म्स करने की, अपना जो परफॉर्मेंस है वो इम्प्रूव करने की पूरी अपॉर्चुनिटी मिलेगी. क्योंकि आप देख सकते हैं थोड़ा पब्लिक बैंक्स दे लैग इन परफॉर्मेंस, टाइम लैग बहुत होता है, बहुत क्यूज होते हैं, कम लोग काम करने के लिए होते हैं या फिर थोड़ा बर्ताव, ये सब हमें पता है और हमें अच्छा भी नहीं लगता बहुत बार. लेकिन एवरी टाइम
public banks are supposed that they are the secured source of keeping money or depositing your money or taking even loan. But it's not the case. We know in the new era of financial market, money market, we are tending towards more private banks or even foreign banks. And that's why we have so many of foreign banks and private banks in India. Okay, the Insolvency and Bankruptcy Code Amendment Ordinance 2017 bill has been passed by Rajya Sabha and is expected to strengthen the banking sector. So, ये जो नया वाला bill है, Insolvency और Bankruptcy Code का, वो भी pass होने जा रहा है और it will strengthen the banking sector. So, what is the road ahead if we think about the banking sector? क्या है हमारे सामने future में? Enhancing spending and infrastructure, speedy implementation of projects and continuation of reforms are expected to provide further impetus to growth. That means जैसे ही हम ये ज़्यादा पैसे spend कर रहे infrastructure पे, banking पे, speedy implementation of projects पे, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी projects ख़त्म हो जाए और रिफॉर्म्स होते जाए सेक्टर में, दैट मीन्स हम ज़्यादा ज़्यादा वही सेक्टर में इम्प्रूवमेंट और एफिशिएंसी लाते जाए, तो इसके हिसाब से हम ग्रोथ के ही रास्ते पर चल रहे हैं. ओके, ऑल दिस फैक्टर्स सजेस्ट दैट इंडियाज बैंकिंग सेक्टर इज ऑल्सो पॉइज्ड फॉर रोबस्ट ग्रोथ एज द रैपिडली ग्रोइंग बिजनेस वुड टर्न टू बैंक्स फॉर देयर क्रेडिट नीड्स. दैट्स वाई जैसे ही हम देख रहे हैं कि बैंकिंग सेक्टर का तो ग्रोथ हो रहा है लेकिन इकोनॉमी का भी ग्रोथ हो रहा है, तो ज्यादा से ज्यादा बिजनेसमैन दे विल टर्न टू बैंक्स फॉर देयर मोर रिक्वायरमेंट ऑफ मनी फॉर लोन्स. ओके, क्रेडिट नीड्स. ऑल्सो द एडवांसमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी हैव ब्रॉट द मोबाइल एंड इंटरनेट बैंकिंग सर्विसेज टू द फोर. डू यू थिंक दैट ड्यूरिंग दिस लॉकडाउन पीरियड वी हैव स्टार्टेड यूजिंग मोर money and mobile internet and plastic money or internet banking things? Do you know that, have you ever used that, like GPay, phone pay or something like that? Are you using it? तुम्ही वापरता का ते? अशा प्रकारचे कोणतेही जे तुम्ही mobile banking किंवा mobile वरन तुमचा account operate करता? Yes. So throughout these days we have started using more and more इंटरनेट बँकिंग ॲज अ कोअर बँकिंग ऑर अ मोबाईल बँकिंग ॲज अ कोअर बँकिंग. असा विचार करा मित्रांनो आणि मित्रांनो की काही वर्षापूर्वी किंवा अगदी काही महिन्यांपूर्वी, लेट्स टॉक इट अबाउट 2 years बॅक, वी आर सो अफ्रेड टू यूज एनी फॉर्म ऑफ इंटरनेट मनी ऑर इंटरनेट बँकिंग सर्व्हिसेस, मोबाईल बँकिंग सर्व्हिसेस, बिकॉज वी वर अफ्रेड दॅट हमें पता नहीं होगा क्या होगा. आपल्याला माहित नसेल की अरे काय होईल आमच्या पैशाचं, जर गेले तर काय होईल, जर चुकून पैसे काढले गेले तर आम्हाला परत मिळणार की नाही, काय होईल, ह्या सगळ्याबद्दल आपण खूप जास्त टेन्स्ड होतो. पण आज अशा प्रकारचं, म्हणजे काय म्हणू आपण त्याला, इट्स नॉट गुड, पण असा एक टर्न आला आहे की ज्याच्यावर आपल्याला स्वतः बँकेत जायला घर, म्हणजे वी आर काइंड ऑफ अफ्रेड टू गो टू बँक्स इन अ वे दॅट देअर इज मच मोर पीपल इन द बँक्स अँड देर आर क्यूज and we are just breaking the point of public distancing or social distancing. Okay, so we are tending to use towards mobile banking, and that's how the banking sector is laying a greater emphasis on providing improved services to their clients and also upgrading their technology infrastructure in order to enhance the customers' overall experience as well as give banks the competitive edge. Example tumhala ekach hai, let's see, jar samjha tumhi ICICI bank cha iMobile app madhe gela. Okay, so tumhi jar tikade gela tar tumhala directly फक्त 4 आकड्यांचा पिन टाकायला लागतो. सो इफ यू जस्ट हॅव टू एंटर 4 नंबर्स ॲज अ पिन अँड देन यू एंटर इट इन द झोन अँड फ्रॉम दॅट पॉइंट यू कॅन डू एनीथिंग अँड एव्हरीथिंग दॅट बँक इज प्रोव्हाइडिंग ऑर बँक इज अवेलिंग टू अ कस्टमर. यू कॅन इन्व्हेस्ट इन युअर डिमॅट अकाउंट अँड इन शेअर्स इन म्युच्युअल फंड्स, यू कॅन टेक इन्शुरन्स, यू कॅन स्टार्ट न्यू अकाउंट, यू कॅन आस्क फॉर डेबिट क्रेडिट कार्ड, यू कॅन टेक अ गोल्ड बॉन्ड्स ऑर फंड्स अँड यू कॅन ट्रान्सफर फंड्स, ऑब्व्हियसली दॅट्स द बेसिक नीड. ऑल्सो यू कॅन सी
how you can get training for investing in the market. So there are multiple applications that you can do through one single app and four numbers that can be counted as your PIN. Okay, definitely after every transaction they ask you for rate. आई मीन हाउ वुड यू रेट दिस ट्रांजेक्शन. अगर फास्टर हुआ है, हमें कुछ झिकझिक नहीं हुई है, तो हम डायरेक्टली 8, 9, 7 स्टार्स देते जाते हैं आउट ऑफ 10 स्टार्स. अगर ज़्यादा हुआ है तो हम 1, 2, 3 और उस देते हैं. फिर वो हमें रीज़न पूछते हैं कि क्यों आप इतना कम स्टार दे रहे हो, क्या प्रॉब्लम था, और उसके हिसाब से वो अपना परफॉर्मेंस सुधारने में लगते हैं. सो दैट्स हाउ दे हैव गेन्ड देयर एफिशिएंसी. और डेफिनेटली ये सिर्फ ICICI का बैंक का प्रमोशन नहीं है, ऐसा हर टाइप का बैंक करता है. दैट मीन्स देर इज अ कॉम्पिटिटिव एज. हर एक बैंक दूसरे बैंक से बेटर परफॉर्म करना चाहता है. ओके, लेट्स सी, मेनी बैंक्स इंक्लूडिंग HDFC, ICICI, एक्सिस आर एक्सप्लोरिंग द ऑप्शन टू लॉन्च कॉन्टैक्टलेस क्रेडिट एंड डेबिट कार्ड्स इन द मार्केट शॉर्टली. सो वॉट इज कॉन्टैक्टलेस, डू यू नो दैट? तुम्हाला माहिती आहे कॉन्टॅक्टलेस डेबिट क्रेडिट कार्ड काय आहे? यस. हां, सांग प्लीज. ते आता मध्ये नवीन आलं होतं, म्हणजे पहिल्यांदा. यस यस, आवाज नाही येते मला. ओके, तू माईक ऑन कर जेव्हा तुला रेंज करावं लागायचं. एकदा परत, जेणेकरून निशिकांत परत रिपीट करणार, कारण तुझा आवाज गेला होता. आताची जी डेबिट कार्ड किंवा क्रेडिट कार्ड बँकनी नवीन लॉन्च केली आहे, ती आपल्याला स्वाईप करावी लागत नाही मशीन मध्ये. ती नुसती टॅप जरी केली तरी लगेच त्याच्यावरनं जास्तीत जास्त 2,000 किंवा 5,000 पेमेंट होतं. एक्झॅक्टली, व्हेरी गुड, व्हेरी व्हेरी नाईस. ओके, सो इट्स अ वायफाय कार्ड्स, इन द सेन्स तुम्हाला ते स्वाईप करायला लागत नाही, तुम्हाला पिन पण घालायला लागत नाही. यू डोंट हॅव टू अप्लाय पिन, यू जस्ट हॅव टू टॅप ऑन दॅट मशीन अँड युअर मनी इज गॉन. सो दॅट्स काइंड ऑफ स्केरी फॉर पीपल लाईक अस, बट या इट्स व्हेरी फास्ट वे. इवन यू नो द यू हॅव दॅट सॅमसंग मिनी ॲप, इफ यू हॅव सॅमसंग फोन ऑर इवन एनी काइंड ऑफ फोन, which scans your debit card from both sides, and then you don't have to carry your debit card, you just can tap your phone on that machine if the machine is provided, definitely, and then money can be gone. So you don't even have to carry the debit card or credit card, you just have to scan your card on that on your phone. That's it. So that is how contactless credit and debit cards work. Okay, the cards which use nearly field communication, NFC, okay, त्याच्यावर मला आठवलं की आय गेस लास्ट ऑक्टोबर किंवा अशा, म्हणजे साधारण 1 वर्षापूर्वी असं आपण म्हणूया. सो माझ्याकडच्या त्या वायफाय विजा कार्डवरती ते माझ्या डोक्यातच आलं नव्हतं, मी कधी बघितलंच नव्हतं रादर की त्याच्यावर वायफायचं चिन्ह आहे. आणि मी सबवेमध्ये गेले होते. ओके, आय वॉज विजिटिंग सबवे अँड आय हॅड माय सँडविच अँड वी वर आय वॉज पेईंग. So he said, okay, ma'am. He took my card. He just tap on that. I hadn't seen that Wi-Fi sign, okay? And I was thinking, why is he tapping my card on that machine only? Is he like waiting for something or is something else? So I was waiting. And then he returned me my card. So I just asked, is there not sufficient balance? Is there any problem with that? So he said, no, ma'am, payment is done. But like, I was so shocked for 2 minutes after coming to my seat. I was talking with my friends and I was really, really shocked that my money was gone just by 2 taps, and I have earned it with the very hard working. Just 2 taps are needed to send back the money. As in, mala itka shock basla hota ki tyanantar mi शक्यतोवर पुढचे काही ट्रान्झॅक्शन ते कार्ड वापरून केली नाही, दुसऱ्या कार्डवर करायचे. सो लाईक मी या कार्डवरून, म्हणजे या अकाउंटवरनं त्या अकाउंटवर ट्रान्सफर करायचे आणि ते कार्ड वापरून द्यायचे, कारण त्याला स्वाईप करायला लागायचं. इट वॉज नॉट वायफाय कार्ड, बट नाव आय एम कम्फर्टेबल विथ दिस डेफिनेटली. बट फॉर दॅट फर्स्ट फ्यू ट्रान्झॅक्शन आय वॉज रिअली स्केअर्ड जस्ट बिकॉज आय डोंट हॅव टू पुट द पिन इन इट. ओके, बट दॅट वॉज अ फन अ पार्ट. ओके, लेट्स गो विथ द टेक्स्ट. The cards which use
नियर फील्ड कम्युनिकेशन NFC मेकॅनिझम विल अलाउ कस्टमर्स टू ट्रान्झॅक्ट विदाउट हॅविंग टू इन्सर्ट ऑर स्वाईप. दॅट्स वॉट वी सॉ. आणि मला वाटतं तुमचं टेक्स्ट थोडं पूर्वीचं आहे, आता आपण ऑलरेडी ती टेक्नॉलॉजी वापरतोय. मिस्टर बिल गेट्स, को फाउंडर ऑफ मायक्रोसॉफ्ट क्रॉप सो कॉर्प डॉट क्रॉप मायक्रोसॉफ्ट कॉर्प हॅज स्टार्टेड दॅट इंडिया विल मूव हॅज स्टेटेड दॅट इंडिया विल मूव क्वाईट रॅपिडली टू अ डिजिटल पेमेंट इकॉनॉमी in as little as 7 years, and we have seen that through the few of these years we have just changed the interface of paying, in the sense jaise bheem aaya, bheem ke sath other apps hai, phone pay, gpay, whatever pay, paypal pay, payment apps, whatever, hum wo pura ka pura interface jo hai wo badal gaya hai payment ka, right? As little as 7 years, based on the introduction of digital payment banks combined with the other things like direct benefit transfers, universal payment interface and Aadhaar. So definitely, jabhi hum Aadhaar ko bahut galiya dete the, Aadhaar has become a primal connectivity point, Aadhaar and PAN, so that aapka payment bahut hi easy ho sake. Okay, let's go ahead. There are some issues with this industry. Definitely, every industry has issues, and there are some issues with banking industry. I had talked about non-performing assets very little. The first is non-performing asset, NPAs, uska short form hota hai. NPAs have become a grave concern for the banking sector in couple of years and impacted credit delivery of banks to a great extent. In the sense, NPAs itne badh gaya hai ki last couple of years mein iska bahut hi grave issue ban gaya hai. And it has impacted credit delivery of banks. मतलब पूरा का पूरा एक जो credit delivery का open system होता है अच्छे से, वो थोड़ा contract होने लगा है due to this NPAs or the fear of NPAs. As the survey, net NPAs amount to only 2.36% of total loans in a banking system. So survey जो हुआ है उसके हिसाब से NPAs कितने होते हैं, 2.36% only of the total loans in the banking system. However, if restructured assets are taken into account, stressed assets account will be 10.9% of the total loans in the system. In the sense, ज्या प्रकारे अशा नॉन परफॉर्मिंग ॲसेट्स क्रिएट झाल्या आहेत, तर रिस्ट्रक्चरिंग ऑफ ॲसेट्स विचार केला तर ते 2.36 नाही तर 10.9% ऑफ द लोन्स असं होतं. ॲज पर द इंटरनॅशनल मॉनिटरी फंड IMF, अराउंड 37% ऑफ द टोटल डेट इन इंडिया इज ॲट रिस्क. सो आत्तापर्यंत दिल्या गेलेल्या लोनपैकी IMFच्या मते 37% ऑफ द टोटल डेट will be at risk of becoming NPAs or creating NPAs. India's largest lender, SBI, State Bank of India, reported a massive 67% fall in consolidated net profit at 1259.49, that is 1259.49 crore rupees in the third quarter of 2015-16. That was, I guess, time where we were looking in the Kingfisher's problem, Vijay Malia's problem and other problems, okay? 2015-16 financial year, and classified loans worth 20,692 crores rupees as having turned bad. So aplyala je amount sudha apan tetle 20692 milale tari happy asto yaar. 20692 crores एवढं लोन्स जे दिलं गेलंय ते टर्निंग बॅड, क्रिएटिंग इन टू नॉन परफॉर्मिंग ॲसेट्स अशा प्रकारे होत असेल, देन इट इज अ व्हेरी ग्रेव कन्सर्न फॉर इंडियन ऑर इवन क्रेडिट सिस्टीम, व्हॉट एव्हर क्रेडिट सिस्टीम वी आर डीलिंग विथ. ओके, ॲज पर द एस्टिमेट्स, द क्युम्युलेटिव्ह ग्रॉस NPAs ऑफ 24 लिस्टेड पब्लिक सेक्टर बँक्स, सो एस्टिमेटेड क्युम्युलेटिव्ह मतलब ॲग्रिगेटेड NPAs ऑफ 24 listed banks, including market leader SBI and its associated, stood at 393,035 crores rupees on 31st December 2015. I guess that's a very huge amount, and we can say that it is really an engraving issue for us. Okay, let's see the next one.
reduced profit. The banking sector recorded slowdown in balance sheet growth for the fourth year in a row in 2015-16. The profitability remained depressed with the return on assets, that is ROA, matlab assets ke upar aane wale returns, return on asset, continuing to linger below matlab wahan par rehne wali up to 1%. Further, through PSB's account for 72% of the total banking sector assets, in terms of profit, it has only 42% share in overall profit. In the sense, if you see, the profit share in public sector banks is very less if you compare the working or the stretch or the expansion of public sector banks throughout India. Okay. The next part is corruption. Scams in the erstwhile Global Trust Fund, GBT, and the Bank of Baroda shows how few officials misuse the freedom they granted under the guise of liberalization for their personal benefit. In the sense, ye GBT स्कैम था, बैंक ऑफ बड़ौदा का स्कैम था, जहाँ पर उनके ऑफिशियल्स ने ही कुछ मिसयूज किया था फंड्स का और फ्रीडम, उनको जो पावर्स मिलते हैं उसका, इसकी वजह से सिर्फ एक बैंक को नहीं, पूरे उसके नेटवर्क को और पूरे फाइनेंशियल मार्केट को बहुत ही लॉस सहन करना पड़ता है. दीज स्कैम्स हैव बैडली डैमेज्ड द इमेज ऑफ दीज बैंक्स एंड कंसेक्यूटिवली देयर प्रॉफिटेबिलिटी. ऑब्वियसली एकदा एक स्कैम उघड़ की लाला, इफ दे गेट एक्सपोज्ड, then whole bank's image gets lowered, deteriorate, and with that they have to suffer through the consecutive losses. Their profitability is also reduced. In the last 5 years, the volume of bank fraud has increased by 19.6% to 5,064 cases. So त्यांच्यात वाढच होताना दिसतेय फ्रॉड्समध्ये. इतकी रेग्युलेशन असून पण 5,064 केसेस, दॅट्स द व्हॉल्यूम ऑफ बँक फ्रॉड हॅपन ड्युरिंग द इन्क्रीज्ड ड्युरिंग द लास्ट 5 years. ओके, सो या दॅट्स अगेन इश्यू फॉर बँकिंग इंडस्ट्री. सो यू हॅव सीन 3 इश्यूज: नॉन परफॉर्मिंग ॲसेट्स, NPAs, रिड्यूस्ड प्रॉफिट्स अँड करप्शन. लेट्स सी द फोर्थ इश्यू, issue of money transmission is a transfer. Okay, like reduced profit, this is also offshoot burgeoning NPAs in the system. With the easing of inflation and moderation of inflationary expectation, matlab jaise hi inflation कम होता जाता है और इन्फ्लेशन का एक्सपेक्टेशन लोगों को समझ में आता है, द आरबीआई रिड्यूसेस द रेपो रेट by the 100 basis points between January and September 2015. Do you know repo rate? What is a repo rate? तुम्हाला माहिती आहे repo rate काय? खरंच नाही माहिती? Okay, repo rate is that percentage of RBI. जो percentage से RBI मतलब it's a cash reserve ratio और जिसके हिसाब से banks को कुछ लिक्विड अमाउंट या फिर कुछ डिपॉजिट्स आरबीआई में रखने पड़ते हैं, सो दैट आरबीआई बैंक्स को जैसे उनको रिक्वायरमेंट है उसके साथ साथ लोन्स दे सके. सो इट्स अ सीआरआर, रेपो रेट, डिस्काउंट रेट, ये सब आपको याद रखने हैं. ओके, इसके बारे में ऑब्वियसली पूछा जा सकता है यहाँ पर, नहीं आगे भी जाकर. ओके, however, change in the key policy rate was not reflected in the lending rates, as banks are not willing to transmit the benefits of low interest policy regime due to low availability of liquidity against the backdrop of high NPAs. तो जैसे ही बहुत ज्यादा NPAs बढ़ रहे, तो जो भी फायदा होने की गुंजाइश थी through any policy, through any regulation by RBI, banks are really been afraid to promote that policy. तो low availability of liquidity की वजह से, मतलब कम liquidity की availability होने की वजह से, लोगों को ये जो फायदा है low interest rate देने का, वो भी उन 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 तक पहुँचने में बहुत ही देरी हो रही है या फिर पहुँच नहीं रहा है.
ओके. क्राइसिस इन मैनेजमेंट. पब्लिक सेक्टर बैंक्स आर सीकिंग मोर एम्प्लॉयज रिटायर दीज डेज. सो यंगर एम्प्लॉयज आर रिप्लेसिंग द एल्डर मोर एक्सपीरियंस्ड एम्प्लॉयज. तो अभी क्या हो रहा है, रिक्रूटमेंट में बैंकिंग सेक्टर में यंगर एम्प्लॉयज बहुत ज्यादा आ रहे हैं और जो एल्डर एक्सपीरियंस्ड एम्प्लॉयज है दे आर गेटिंग रिटायर्ड. दैट्स द फैक्ट. दिस हाउएवर happens at junior levels. Definitely हे सगळं junior level वर जास्त होतं. As a result, there would be a virtual vacuum at the middle and senior level. So जो middle और senior level होगा जहाँ पर experienced people की जरूरत होती है वहाँ पर vacuum मतलब कमी create हो जाएगी. The absence of middle management could lead to adverse impact on banks' decision making process. तो ऐसे हो सकता है, hopefully not, कि ये मिडिल और सीनियर लेवल मैनेजमेंट में जो वैक्यूम होता है, एक्सपीरियंस का वैक्यूम है, उसकी वजह से डिसीजन मेकिंग प्रोसेस हैम्पर हो सकता है, उसमें कुछ प्रॉब्लम्स आ सकते हैं. एंड वी आर थिंकिंग कि हमारा ट्रेनिंग इतना अच्छा है कि ऐसा नहीं होगा, लेकिन लेट्स होप. और आप में से भी जो कोई बैंकिंग सेक्टर ज्वाइन करेगा, आई विल से बी मैच्योर एंड फोकस ऑन योर वर्क सो दैट दिस फियर we can just roll out कि हमारा student वहाँ पर है. So shouldn't be like that. Okay. Rather than एक अच्छा employee अगर उनको मिलता है then we can reduce a little bit crisis of management. Okay. Cyber threats definitely a major issue during these days. An estimated 95% of transactions in India are paid for cash, but with the growing penetration of computers and smartphones and increasing access to the internet, Indians are taking to the digital channels. You know that already, we have discussed it, for their banking needs. Cybercrime is becoming a greater threat as a result. The क्योंकि जैसे ही ट्रांजेक्शन बढ़ रहे, अब ये कोविड केसेस के बारे में भी था, जैसे ही टेस्ट नंबर ऑफ टेस्ट बढ़ रहे थे जैसे जैसे उसके हिसाब से नंबर ऑफ कोविड पेशेंट्स भी बढ़ रहे थे, क्योंकि आप ज्यादा फाइंड आउट कर रहे हो. वैसे ही है, जैसे जैसे नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन बढ़ रहे हैं उसके ऊपर आने वाला थ्रेट भी बढ़ रहा है. ओके. साइबर क्राइम्स का द FSR लेबल्ड साइबर अटैक्स एज अ हाई रिस्क जोन for India's banking sector. Okay. The RBI classifies bank fraud as transactions involving any cheating, negligence, misappropriation of fund and forged documents. So ye sab aate hai under your cyber threat and frauds mein. Okay. Or these are like core issues of banking sector. These were the issues. There are different types of challenges that are day-to-day basis faced by banking industry. And again, it is as per your book. Okay, let's see. Since foreign banks are playing in Indian market, again, we have just 5 minutes remaining. So we are going to join again, as it's like rule in these days right now for me, because I want to get done with your portion so that we can revise, and definitely you will be getting Diwali vacation, I guess. There will be lag of lectures, and I don't want to make a mess by not taking lecture, and that's why. Okay, so hopefully you will be okay with it. I really don't have any option with that. So you will be joining again jaise ye lecture khatam hota hai. आपको समझ में आ रहा है राइट मैं क्या बोल रही हूँ. सो लेट्स सी. सिंस फॉरेन बैंक्स आर प्लेइंग इन इंडियन मार्केट्स द नंबर ऑफ सर्विसेज ऑफर्ड हैज इंक्रीज्ड एंड बैंक्स हैव लेड एम्फसिस ऑन मीटिंग द कस्टमर एक्सपेक्टेशन. सो जैसे ही आपके नंबर ऑफ बैंक्स बढ़ रहे हैं, फॉरेन बैंक्स आ रहे हैं, कॉम्पिटिशन बढ़ रहा है, सर्विसेज ऑफर्ड भी बढ़ रहे हैं, और उसके हिसाब से बैंक्स ने अपने कस्टमर एक्सपेक्टेशन के हिसाब से चलना शुरू कर दिया है. ओके. सो पहला है नाउ द एग्जिस्टिंग सिचुएशन हैज क्रिएटेड वेरियस चैलेंजेस फॉर इंडियन कमर्शियल बैंक्स. इन ऑर्डर टू एनकाउंटर द जनरल सिनेरियो ऑफ बैंकिंग इंडस्ट्री वी नीड टू अंडरस्टैंड द चैलेंजेस विद द बैंकिंग इंडस्ट्री इन इंडिया. तो इशू है वो इंडिविजुअल बैंक्स के है, इशू है जो रिजॉल्व करने में कुछ एक स्टेप लेने की जरूरत है, लेकिन रूरल बैंकिंग या फिर रूरल मार्केट या फिर ये जो चैलेंजेस हम ये देख रहे हैं वो चैलेंजेस ओवरऑल सभी बैंकिंग इंडस्ट्री में
फैले हुए हैं. ओके, तो दे आर लाइक एक्सटर्नल थ्रेट्स फॉर बैंक और एक्सटर्नल चैलेंजेस, वेर एज इश्यूज आर फ्रॉम इंटरनल बैंक ओनली. रूरल मार्केट का देखते हैं. बैंकिंग इन इंडिया इज जनरली फेयरली मैच्योर इन टर्म्स ऑफ सप्लाई, प्रोडक्ट रेंज एंड रीच, इवन दो रीच इन रूरल इंडिया स्टिल रिमेन्स अ चैलेंज फॉर द प्राइवेट सेक्टर एंड फॉरिन बैंक्स. गावांमध्ये पोचणं प्रायव्हेट बँकना आणि फॉरेन बँक्सना हे अजूनही कठीण होत आहे. पब्लिक बँक्स डेफिनेटली तिथपर्यंत पोचले आहेत, पण थोड्या थोड्या एक दोन अशा वगैरे. डेफिनेटली तुम्हीच विचार करा की आता नव्या नव्याने दापोलीत पण वेगवेगळ्या बँक्स उघडायला लागल्या. त्याच्या आधी दापोलीत पण खूप बेसिक बँक होत्या, युनियन बँक, RDCC बँक, SBI डेफिनेटली. आणि मग हळूहळू नवीन नवीन बँक्स यायला लागल्या. हे मी खूप जुनी गोष्ट सांगते. ओके, इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी ऑफ ॲसेट्स अँड कॅपिटल ॲडिक्वसी, इंडियन बँक्स आर कन्सिडर्ड टू हॅव क्लीन, स्ट्रॉंग अँड ट्रान्सपरंट बॅलन्स शीट्स रिलेटिव्ह टू अदर बँक्स इन कम्पेरेबल इकॉनॉमीज इन इट्स रिजन. सो तुम्ही जर विचार केलात तर अतिशय क्लीन ट्रान्सपरंट बिझनेस देणं हे आपल्या बँकांचं वैशिष्ट्य आहे. Consequently, we have seen some examples of inorganic growth strategy adopted by some nationalized or private banks to face upcoming challenges in the banking industry of India. So, आपण हे ही बघतो त्याच्या बरोबरीने की काही लोकांनी चुकीच्या पद्धतीच्या स्ट्रॅटेजीज सुद्धा अडॉप्ट केल्या. फॉर एक्झाम्पल, रिसेंटली ICICI बँक लिमिटेड मर्ज्ड द बँक ऑफ राजस्थान लिमिटेड इन ऑर्डर टू इन्क्रीज द रीच इन रुरल मार्केट अँड मार्केट शेअर सिग्निफिकंटली. सो नॉट वी कॅनॉट से चुकीच्या, पण या इनऑर्गॅनिक इज द वर्ड दॅट्स हॅव द यूज. सो नॅचरल नसलेल्या पद्धती. सो राजस्थानमध्ये ICICI बँकचा रीच जर कमी आहे असं मला कळलं, तर टॉप मॅनेजमेंटने राजस्थानचा रीच कोणत्या बँकेत जास्त, कोणत्या बँकेचा जास्त आहे? सो बँक ऑफ राजस्थान. Okay, so what they do, they have merged Bank of Rajasthan Limited in ICICI Bank Limited in order to increase its reach in the rural market and market share significantly. State Bank of India, the largest public sector bank in India, has also adopted some same strategy to retain its position. SBI-ने पण लगोलग तशाच actions घेतल्या. In it is a process of acquiring इट्स असोसिएट्स, इन द सेन्स तुम्ही नवीन मित्र जोडता आणि तुमचा रीच वाढवता. इट्स लाईक फेसबुक, इफ यू थिंक अबाउट इट, यू स्टार्ट यू ऑर इंस्टाग्राम, यू स्टार्ट इन्क्रीजिंग युअर फॉलोअर्स ऑर इन्क्रीज युअर फ्रेंड्स, फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड, फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स ऑर समथिंग लाईक दॅट, सो दॅट तुम्ही त्या नेटवर्क वाढवून तुमचा रीच वाढवता. ओके, मॅनेजमेंट ऑफ रिस्क, द ग्रोईंग कॉम्पिटिशन इन्क्रीजेस द कॉम्पिटिटिवनेस अमंग द बँक्स. सो जैसे ग्रोईंग कॉम्पिटिटिवनेस खूप वाढला आहे, जैसे नंबर ऑफ बँक्स बढे, उनका सेक्टर एक्सपान्शन हुआ है, बट एक्झिस्टिंग ग्लोबल बँकिंग सिनारिओ इज सिरियसली पोजिंग थ्रेट्स फॉर इंडियन बँकिंग इंडस्ट्री. वी हॅव ऑलरेडी विटनेस द बँकरप्सी ऑफ सम फॉरिन बँक्स. इट इज फाउंड दॅट इंडियन बँक्स आर रिस्क मॅनेजमेंट कॅपेबिलिटीज हॅव बीन इम्प्रूव्हिंग ओवर टाईम. सो डेफिनेटली मॅनेजमेंट पॉईंट ऑफ व्ह्यू ने आपण रिस्क फॅक्टर मध्ये पडतो. सो हे दोन इश्यू आहेत, रुरल मार्केट आणि मॅनेजमेंट ऍट रिस्क. पुढे आपण दुसरे इश्यू बघूया. ओके, सो लेट्स कट दिस मीटिंग राईट हिअर अँड आय गेस वी कॅन कंटिन्यू इन द नेक्स्ट लेक्चर. ओके.